So students, in this lecture we will study about planar network. What is planar network? If any circuit can be drawn in two dimension, then called planar network. कोई भी सर्किट है जिसे हम पेपर पे आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं विद द टू डिमेंशन व्यू, उसे हम कहेंगे प्लेनर नेटवर्क. And if any network cannot be drawn on a paper and need three-dimensional view, then called non-planar network. कोई भी नेटवर्क जिसे हम विदाउट द थ्री डिमेंशनल व्यू हम कॉपी पे ड्रॉ नहीं कर सकते, उसे हम कहेंगे नॉन प्लेनर नेटवर्क. फॉर एग्जांपल, सीरीज आरएल, सीरीज आरसी, पैरेलल आरएलसी, सीरीज आरएलसी, ये सभी प्लेनर नेटवर्क है. क्यूबिक सर्किट कैन बी एग्जांपल ऑफ नॉन प्लेनर नेटवर्क. क्यूबिक सर्किट हम विदाउट द थ्री डिमेंशनल व्यू कॉपी पे ड्रॉ नहीं कर सकते, सो हम इसे कहेंगे नॉन प्लेनर नेटवर्क. So this is all about planar network. In the next lecture we will study about linear and non-linear elements. Thank you.